आसंतु नजर पकाइबा आजि दिनर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथमे रहिछि हेडलाइंस। 20 जाए काल बैशाखी प्रभाव में वर्षा संभावना। 40 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन। एलपीजी संकट भितर आसिला खुशी खबर। मार्च शेष सुधा मालकानगिरी विमान बंदररू उड़िब विमान। काबुल हस्पिटाल उपरे पाकिस्तान विमान आक्रमण। 400 रु अधिक लोकों मृत्यु। यूएई रे 19 भारतीय गिरफ। आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। आसंता 20 तारिख जाए राज्यर विक्षिप्त स्थान में कालबैशाखी प्रभाव में वर्षा हो पारे। 17 तारिख मंगलवार कोरापुट मालकानगिरी मयूरभंज केन्दुझर और बालेश्वर किछि स्थान में घड़घड़ी सह कुआपथर वर्षा आशंका अछि। 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिपारे बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। 18 तारिख में उत्तर ओडिशा और दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में झड़ वर्षा हो पारे। 19 तारिख में उत्तर ओडिशार अल्प किछि स्थान में वर्षा हो पारे। 20 तारिख में उत्तर और दक्षिण ओडिशार विभिन्न स्थान में कालबैशाखी प्रभाव वर्षा आशंका थिबा पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। सोमवार जगतसिंहपुर और पारादीप रे सामान्य वर्षा होइछि। परवर्ती खबर। देश में बढ़ी चलीथिबा एलपीजी संकट मध्य आश्वस्तिर खबर आसीछि। ईरान सरकारक स्वतंत्र अनुमति पर भारतीय जहाज पाई पथ परिष्कार करा जायछि। एलपीजी बोझेई जहाज शिवालिक सोमवार गुजरातर मुंद्रा बंदर में पहुंची बेले नंदादेवी एवं अशोधित तेल बोझेई जग लाडली मध्य मंगलवार भारतीय उपकूल में पहुंचब। प्रशासन पूर्वर कागजपत्र समाप्त कर सारी जहाद्वारा गैस को विलंब न करी रिफाइनारी डिपो को पठा जाई पारिबो। पश्चिम एशियार परिस्थिति उपरे बंदर जहाज चलाचल एवं जलपथ मंत्रालय द्वारा आयोजित एक खबरदाता सम्मेलन में एही सूचना प्रदान करा जायछि। मध्य प्राच्य चलीथिबा उत्तेजना मध्यरे हरमुज प्रणाली रे फसी रहिथिबा भारतीय जहाज संपर्क में भारतर कूटनीति सफल होइछि। ईरान स्वतंत्र अनुमति प्रदान करी शिवालिक को अनुमति देइछि, जहाँ वर्तमान मुंद्रा बंदर रे एहार माल को उल्हाइछि। नंदादेवी द्वितीय बृहत एलपीजी बोझेई जहाज यूएई रु 81,000 टन अशोधित तैल बहन करुथिबा जग लाडली मध्य आज एक भारतीय बंदर में पहुंचब। एही तीनोटी जहाजर आगमन सहित देश में रंधन गैस एवं इंधन जोगाण व्यवस्था अनेक परिमाण में उन्नति हेबो बोली आशा करा जाउछि। परवर्ती खबर। मालकानगिरी जिलावासी खुशी खबर। मार्च शेष सुधा मालकानगिरी विमान बंदररू नियमित भावे उड़िब विमान। एथिपाई राज्य सरकारक उच्चस्तरीय टीम एवं इंडिया वन एयर कंपानीर एक वैषयिक टीम मालकानगिरी विमान बंदर गस्त करी स्थिति अनुध्यान करिसेंति। राज्य सरकारक बेसामरिक विमान चलाचल एडवाइजर सुरेश चंद्र होता एवं सुरक्षा परामर्शदाता मनोज कुमार दास नेतृत्व में एक टीम मालकानगिरी विमान बंदर को तन्न तन्न करी जांच करिसेंति। एथिसह इंडिया वन एयर पायलट कैप्टेन को नहीं एक वैषयिक दल विमान बंदर नॉर्वे ठारू आरंभ करी विभिन्न आनुषांगिक व्यवस्था नहीं स्थिति अनुध्यान करिसेंति। रनवे रे जेमिति कौनसी गाई गोरु पशी न आसंतु एथिपाई व्यवस्था को आहुरी सुदृढ़ करने को पूर्त विभाग को निर्देश देइछि टीम। खूब शीघ्र इंडिया वन एयर यात्रीवाही विमानर ट्रायल रन हेबा नहीं सूचना मिलिथिया बेले मार्च शेष पूर्वरु मालकानगिरी जिलारू नियमित विमान उड़ीबा नहीं जोरदार प्रस्तुति आरंभ होइछि। परवर्ती खबर।
ପାକିସ୍ତାନୀ ବିମାନ ଆକ୍ରମଣରେ ଆଫଗାନିସ୍ତାନରେ 400ରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ନିହତ ହୋଇଛନ୍ତି। 250ରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି। ସ୍ଥାନୀୟ ଗଣମାଧ୍ୟମ ଟୋଲ୍ ନ୍ୟୁଜ୍ ଅନୁଯାୟୀ କାବୁଲର ଏକ ହସ୍ପିଟାଲ ଉପରେ ପାକିସ୍ତାନର ବିମାନ ଆକ୍ରମଣରେ 400ରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ନିହତ ହୋଇଛନ୍ତି ଏବଂ 250ରୁ ଅଧିକ ଲୋକ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି। ଆଫଗାନିସ୍ତାନ ଅଧିକାରୀମାନେ କହିବାର କିଛି ଘଣ୍ଟା ପରେ ଏହି କଥିତ ଆକ୍ରମଣ ହୋଇଛି ଯେ ଉଭୟ ପକ୍ଷ ସେମାନଙ୍କର ସହଭାଗୀ ସୀମାରେ ଗୁଳି ବିନିମୟ କରି 4 ଜଣ ଆଫଗାନଙ୍କୁ ନିପାତ କରିଛନ୍ତି। ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଧରି ପଡ଼ୋଶୀ ଦେଶ ମଧ୍ୟରେ ସବୁଠାରୁ ଘାତକ ଏହି ଯୁଦ୍ଧ ଏବେ ତୃତୀୟ ସପ୍ତାହରେ ପ୍ରବେଶ କରିଛି। ରିପୋର୍ଟ ଅନୁଯାୟୀ ପାକିସ୍ତାନୀ ସେନା ସମ୍ପ୍ରତି କାବୁଲର 9ମ ପୁଲିସ ଜିଲ୍ଲାର ଏକ ନିଶା ପୁନର୍ବାସ କେନ୍ଦ୍ର ଉପରେ ଆକ୍ରମଣ କରିଛି, ଯାହାଫଳରେ ପ୍ରବଳ କ୍ଷତି ଏବଂ ସମ୍ପତ୍ତି କ୍ଷତି ହୋଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର। ମଧ୍ୟପ୍ରାଚ୍ୟ ଯୁଦ୍ଧକୁ ନେଇ ସାମାଜିକ ଗଣମାଧ୍ୟମରେ ମିଥ୍ୟା ଓ ଆପତ୍ତିଜନକ ଫଟୋ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରୁଥିବା ଅଭିଯୋଗରେ ସଂଯୁକ୍ତ ଆରବ ଏମିରେଟ୍ସ UAE ସରକାର ମୋଟ 35 ଜଣଙ୍କୁ ଗିରଫ କରିଥିବା ବେଳେ ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ 19 ଭାରତୀୟ ସାମିଲ ଅଛନ୍ତି। ପ୍ରଥମ ଦଫାରେ 10 ଜଣଙ୍କୁ ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟ ଦଫାରେ 25 ଜଣଙ୍କୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି। ଅଭିଯୁକ୍ତମାନେ ଇରାନ ସପକ୍ଷରେ ଏଭଳି ମିଥ୍ୟା ଓ AI ଜ୍ଞାନକୌଶଳରେ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଫଟୋ ଓ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିଛନ୍ତି। ଫଳରେ UAEର ଜାତୀୟ ନିରାପତ୍ତା ବିପନ୍ନ ହେବା ସହିତ ଲୋକଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଆତଙ୍କ ସୃଷ୍ଟି ହେଉଛି। ଏମାନଙ୍କର ଶୁଣାଣି ଫାଷ୍ଟ ଟ୍ରାକ୍ କୋର୍ଟରେ କରାଯିବ।